एक दिन ट्रक और टेम्पो सड़क पर चल रहे थे। ट्रक घमंड में कहा, भाई मैं कितना बड़ा और ताकतवर हूँ, पूरी सड़क मुझसे डरती है। टेम्पो मुस्कुराते हुए कहा, हाँ भाई, पर जब तेरा हॉर्न बजे तो लोग सिर्फ चौंकते हैं, और जब मेरा बजे तो लोग सिर्फ हंसते हैं। ट्रक, अरे ये क्या बात हुई? टेम्पो, भाई तेरा हॉर्न भो भो करता है और मेरा पोपो। पास खड़े ऑटो ने कहा, अच्छा हुआ मैं चुप हूँ, नहीं तो लोग नाचने लगते।